ये देखो आप, देखो इस गाड़ी की बॉर्डर देखो, मोटी है ना, ये एकदम पतली है, मतलब कोने से कोने तक डिस्प्ले प्रॉपर दिखेगा। इसमें क्या होता है, आधा डिस्प्ले बॉर्डर में ढक जाता है। इसको फिश बोलते हैं। फिश लॉक। बस 10 है, दे दूं, अल्ट्रा ले लूं क्या? ये देखो आप, लड़का ये कैमरे में नहीं आता, इस बार आ गया कैमरे में।